कभी नोटिस किया है जब एक बंदा उबासी लेता है तो आसपास के सभी लोग उबासी लेना क्यों शुरू हो जाते हैं। यह एपिसोड 8 जहां हम डेली लाइफ में छुपी साइंस को सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं। सबसे पहले ये समझो कि उबासी आती क्यों है। देखो, हमारी बॉडी तो रेस्ट ले लेती है लेकिन हमारा ब्रेन लगातार काम करता रहता है, और जब हमारा ब्रेन ज्यादा काम करता है तो उसका टेम्परेचर भी थोड़ा सा बढ़ जाता है, जिसे थोड़ा सा रेस्ट देने और उसे ठंडा करने के लिए हम उबासी लेते हैं। असली सवाल, दूसरे को देख के हमें उबासी क्यों आती है? क्योंकि हमारे ब्रेन में स्पेशल सेल्स होते हैं, मिरर न्यूरॉन, जो बड़े ही कॉपी कैट होते हैं। इनका काम होता है जो चीज सामने देख रहे हो उसको अंदर से स्टिमुलेट करना। मतलब तुमने किसी को उबासी लेते देखा, ब्रेन को सिग्नल मिलता है, ब्रेन इंटरनली उस एक्शन को कॉपी करता है और बिना डिसाइड किए हमें भी उबासी आ जाती है। और ये सिर्फ उबासी में नहीं होता, किसी को हंसते देखो तो आप भी हंसने लगते हो। ऐसी और भी कई चीजें हैं जिनमें जाने अनजाने हम एक दूसरे को कॉपी करते रहते हैं।